हरिओम। मोदी जी, आप संतों का सम्मान करते हैं, आपको बहुत बहुत साधुवाद है। और महान संत रविदास जयंती पर हम भी उनका वंदन करते हैं। लेकिन हमें अफसोस इस बात का है कि वर्तमान में संस्कृति रक्षक महान संत जो समाज को नैतिक पतन से बचा रहे हैं और आध्यात्मिक उन्नति कर रहे हैं, जिनके हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों श्रद्धालु हैं, लेकिन ऐसे महान संत की आखिर अवहेलना क्यों?